आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे एक अमेज़ॉन का प्रोडक्ट जो हमने ऑर्डर किया था और वो डिलीवर हो चुका है। चलिए इसे ओपन करके देखते हैं। ये रहा उसका पेपर बिल वगैरह जो कि मुझे 209 में पड़ा था शिपिंग चार्ज के साथ। और ये रहा हमारा USB टाइप B केबल है। ये फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है। 120 सेंटीमीटर का है ये। चलिए इसे भी ओपन करके देखते हैं। ये है हमारा USB केबल MI की ओर से। ये देखिए बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी का है ये USB। बहुत ही अच्छी क्वालिटी और डिज़ाइन में आया है, तो आप लोग भी इसे बाय कर सकते हैं। अमेज़ॉन पे आपको मिल जाएगा। ये रहा इसका डब्बा, देख लीजिए इसे। ओके बाय गाइस।